आएगा इसका साउंड। रॉयल एनफील्ड का जो 500 सीसी क्लासिकल है, मैं दिखा देता हूँ। ये क्लासिकल है, ये बहुत ही मतलब कि क्या बोलूँ मैं, वीडियो में तो बहुत मज़ा आने वाला है और ये बहुत महंगा है भाई। तो आज का सफ़र इस बुलेट पे होने वाला है, मतलब 500 क्लासिक का ऊपर होने वाला है। लगभग हम लोग जाएंगे 3 घंटा कंटिन्यू रन करेंगे इसमें, तेनी जाने के लिए। तेनी इधर से कम 3 घंटा लग जाएगा हम लोग को, पहुँचते पहुँचते रात भी हो जाएगा। अभी बजे 4:30 बजे। तो हम लोग को इस पर रनिंग करना है और ये रामेश्वरम का मेन रोड है, तो इस मेन रोड पकड़ के हम लोग को जाना है। तो इसमें जाएंगे हम, शुरू करते हैं। भाई टाटा। तो अभी जाने वाला है, वक्त भी हो गया निकलने का, तो शुरू करते हैं और चलते हैं कैसे क्या होते हैं आज का सफ़र। बहुत हवा लग रहा है और हवा का प्रेशर बहुत है, क्योंकि स्पीड बहुत ज़्यादा है और हेलमेट भी नहीं है मेरे पास। बाल सब इधर उधर हो रहा है भाई, थोड़ा दिख के डर भी लग रहा है यार। अभी भी करीब 1.5 घंटा मतलब 1.5 आवर जर्नी करना बाकी है भाई।